الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتق المحارم تكن أعبد الناس أو كما قال عليه الصلاة والسلام ترمذی شریف کی ایک روایت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین سے یہ کہا کہ قوم ایسا شخص ہے جو مجھ سے پانچ باتوں کو سیکھے اور سیکھنے کے بعد یاد کرے اور پھر دوسرے لوگوں تک پہنچائے. ایک صحابی تھے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, انہوں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ کی ان باتوں کو سنوں گا, سیکھوں گا, یاد کروں گا اور دوسروں تک پہنچاؤں گا بھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچ باتیں ارشاد فرمائی, مجھے صرف ایک بات بیان کرنی ہے. اور یہ بات بیان کرنے کی وجہ اور کارن یہ ہے کہ واقعتاً اگر ہم اپنے ماحول کو, سماج کو دیکھتے ہیں تو بہت مرتبہ بڑی خوشی ہوتی ہے کہ آج سے 15 سال 20 سال پہلے خصوصاً نوجوانوں میں مسجد آنے کا جذبہ کم تھا اور آج سے 15-20 سال پہلے کے مقابلے میں اب نماز وغیرہ کا جذبہ, دعوت و تبلیغ کا جذبہ, دینی کام کرنے کا شوق, خدمت خلق کا جذبہ الحمدللہ پہلے کے مقابلے میں زیادہ ہوا ہے. خصوصاً شہروں میں جب جاتے ہیں, چاہے وہ آسام کے شہر ہوں یا دلی, بومبے وغیرہ ہو, نوجوانوں کے اندر ایک طرف اور ایک شوق پیدا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ اس کو دوام عطا فرمائے, اس کو باقی رکھے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک بہت بڑا المیہ اور بہت فکر کی بات جو ہے وہ یہ ہے کہ جس طرح سے نمازیوں کی تعداد بڑھی ہے الحمدللہ, جس طرح سے مدرسے میں پڑھنے والے طلبہ کی تعداد بڑھی ہے, قرآن پڑھنے والے, قرآن کو سمجھنے والے کی تعداد بڑھی ہے, اسی طریقے سے اللہ معاف کرے نئے نئے جو گناہوں کے کام شروع ہوئے اور مغرب نے, یورپی کنٹری نے پاپ اور گناہ کے کام کو بالکل آسان سے آسان بنا کر لوگوں کے سامنے جو پیش کیا تو نیکی کا جذبہ بھی آیا اور اس کے ساتھ ساتھ پہلے کے مقابلے میں گناہ کو گناہ سمجھنے کا خوف, گناہ کو گناہ سمجھنے کی جو ایک صلاحیت تھی, ایسا لگتا ہے کہ وہ دن بدن کم ہوتے جا رہی ہے. نماز بھی پڑھتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ بہت مرتبہ ایسا گناہ بھی کر لیتے ہیں کہ جس گناہ کو ہم اور آپ بہت مرتبہ گناہ سمجھتے ہی نہیں. اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کا ہاتھ پکڑ کر اور جو پانچ باتیں ارشاد فرمائی ان میں سے پہلی بات یہی ہے کہ اتق المحارم تکن عابد الناس. کوئی آدمی اگر اللہ کے یہاں متقی بننا چاہتا ہے
अल्लाह का वली बनना चाहता है, बहुत बड़ा इबादत गुजार बनना चाहता है, अल्लाह का ख़ास बंदा बनना चाहता है, तो जिस तरीके से इबादत करना ज़रूरी, जिस तरह से नमाज, रोज़ा, तिलावत का, ज़िक्र का एहतमाम करना ज़रूरी, कहीं उससे ज़्यादा ज़रूरत इस बात की है कि वो अपने आप को गुनाहों से बचा कर रखे, गुनाहों से बचा कर रखे। इत्तकिल महारिम, तुम गुनाह से बचो, गुनाह के काम से अपने आप को बचा कर रखो। तकुन आबदन नास, अल्लाह के यहाँ जो मुत्तकियों की, इबादत करने वालों की जो लिस्ट है, उस लिस्ट में तुम्हारा नाम आ जाएगा। अल्लाह के वलियों की जो लिस्ट है, उस लिस्ट में तुम्हारा नाम आ जाएगा। चुनांचे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु, उनके जो लड़के थे हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा, ये रईसुल मुफस्सिरीन थे, यानी कुरान की तफसीर करने वाले जितने भी सहाबा थे, उन तमाम सहाबा में कुरान की तफसीर के मामले में सबके सरदार थे, लीडर थे, रईसुल मुफस्सिरीन उनका लकब ही है, हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा। किसी शख्स ने आकर उनसे पूछा कि हमारे यहाँ दो तरह के लोग हैं, कुछ लोग ऐसे हैं जो इबादत खूब करते हैं और उसके साथ साथ गुनाह भी खूब करते हैं, कुछ लोग ऐसे हैं जो इबादत बहुत ज़्यादा तो नहीं करते लेकिन वो अपने आप को गुनाह से भी बहुत हद तक बचा कर रखते हैं। रजुलुन कसीरुल अमल कसीरुद दुनूब आजबु इलै अम रजुलुन कलीलुल अमल कलीलुद दुनूब, खूब ज़्यादा नमाज़ें भी पढ़ रहा है, खूब ज़्यादा दान खैरात भी कर रहा है, खूब ज़्यादा रोज़े का एहतमाम भी कर रहा है, तिलावत का भी एहतमाम कर रहा है, कहीं फ्लड आ जाए रिलीफ भी दे रहा है, और कुछ हो जाए उसमें भी साथ दे रहा है, लेकिन उसके साथ साथ गुनाह भी उसी तरह से, बात बात में गाली देना, बात बात में लड़ाई कर देना, झगड़ा कर लेना, दूसरों को तकलीफ़ पहुंचाना, दूसरे का हक मार के खा लेना, बिजनेस कर रहा है झूठ बोलना, धोखा देना, डुप्लीकेट माल को असली माल बनाकर बेचना, वगैरह वगैरह। तो नमाज़ें भी खूब पढ़ रहा है, तहज्जुद का भी एहतमाम, इशराक चाश्त अवाबीन का भी एहतमाम, और उसके साथ साथ गुनाह भी बहुत कर रहा है, तो वो शख्स बेहतर है या वो आदमी बेहतर है जो पांच वक्त की नमाज पढ़ लेता है, चाश्त इशराक अवाबीन नहीं पढ़ सकता है लेकिन वो अपनी ज़बान पर कंट्रोल रखता है, अपनी आँख पर कंट्रोल रखता है, दूसरे का हक मार के नहीं खाता है, झूठ नहीं बोलता, गाली नहीं देता, धोखा नहीं देता, अपने आप को गुनाहों से बचा कर रखता है, गुनाहों पर बिल्कुल कंट्रोल रखता है और गुनाहों से बचा कर बच कर अपनी ज़िंदगी गुजारता है। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा ने इरशाद फरमाया, बहुत शॉर्ट और बहुत मुख्तसर जुमले में कहा, ला आदिलु बिस्सलामा, ला आदिलु बिस्सलामा, मेरे नज़दीक गुनाहों से बचना जितना बड़ा काम है, इतना बड़ा काम इबादत का ढेर लगा देना, खूब ज़्यादा इबादत कर लेना, मेरे नज़दीक वो बेहतर नहीं है, बल्कि मेरे नज़दीक गुनाहों से बचना ये बेहतर है। बड़े बुज़ुर्गों ने इसी को मिसाल से, आजकल की मिसाल से समझाया, आपकी इतनी आलीशान मस्जिद है माशाअल्लाह, मान लीजिए कि आपने इसके अंदर एसी लगा रखा है और गर्मी का ज़माना था, एसी का स्विच आपने ऑन कर दिया, ठंडी ठंडी हवा आ रही है लेकिन कहीं एक विंडो और एक खिड़की खुली हुई है, अब उस खिड़की से गर्म झोंके आते हैं, गर्म हवा आती है और इधर से ठंडी हवा आती है, आपकी मस्जिद ठंडी नहीं होगी, आपकी मस्जिद में आपको एयर कंडीशन का और एसी का लुत्फ़ और मज़ा नहीं आएगा, इसलिए कि उधर से गर्म हवा आ रही है। यही हाल है मेरे भाइयों, आज हम मुसलमानों का, नमाज पढ़ते हैं, दान खैरात करते हैं, तिलावत करते हैं, अल्लाह तौफीक देता है, बहुत सारी इबादत कर लेते हैं, लेकिन उसके साथ साथ जैसे हमने इबादत किया
हमारा दिल गुनाहों से पाक साफ होकर उसके अंदर नूर पैदा होना चाहिए था, लेकिन दूसरी तरफ जब गुनाह करते हैं तो इबादत की जो ठंडक है, इबादत का जो एक फैज है, वो गुनाहों के नहुसत की वजह से उसका फैज, उसकी बरकत और उसका खैर नज़र नहीं आता है। लिहाजा हम और आप अपनी ज़िंदगी को गुनाहों से बचाकर गुजारने की कोशिश करें, गुनाहों से, हर तरह के गुनाहों से। अब गुनाह किसको कहा जाता है ये मुझको बताने की ज़रूरत नहीं। अल इंसाफ मिन नफ्सिक इस्तफ्ति कल्बक, अपने दिल से आप खुद पूछिए, आपका दिल बताएगा कि ये काम गुनाह का काम है, ये काम पाप का काम है। किसी आलिम और मौलवी को जाकर पूछने की ज़रूरत नहीं है। आलिम और मौलवी को तो कभी कभी बेवकूफ़ बनाने के लिए पूछा जाता है, इसी तरह से कहीं फाक मिल जाए आप लोगों की ज़बान में, कहीं थोड़ा सा मिल जाए कुछ और हम उसको हमको कर लें। इसलिए मेरे भाइयों, अपने आप को गुनाहों से बचाइए। और मैं अल्लाह के घर में बैठकर कुरान की आयत के मुताबिक पूरे यकीन के साथ कह रहा हूँ कि आज हम मुसलमानों पर जो भी मुसीबत आ रही है उसकी सबसे बड़ी वजह हमारा और आपका, पूरी उम्मत का गुनाह है, पूरी उम्मत का गुनाह है। ज़हर अल फसाद फिल बर्रि वल बहरि बिमा कसबत अयदी नास। आज अगर हम पर कोई जालिम हुक्मरान है, हमारा बड़ा अगर जुल्म करता है, ये हमारे आमाल का नतीजा है। आमालुकुम उम्मालुकुम, जैसा तुम अमल करोगे अल्लाह वैसा ही तुम्हारे ऊपर हाकिम मुसल्लत करेगा। कमा अंतुम तामलून तो अमरून, जैसा तुम अमल करोगे वैसा तुम्हारा अमीर बनाया जाएगा, वैसा तुम्हारा हाकिम बनाया जाएगा। एक सोचने की बात है। बिल्कुल ये जो नया इशू चला हुआ है अभी, जिसकी ज़बान पर देख, जिसकी ज़बान से सुनिए, जहां आप टेलीविज़न खोलिए, पेपर पढ़िए, एक ही इशू कई दिन से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी, माशा रजी अल्लाह ताला अन्हा की शान में गुस्ताखी, यकीनन नहीं होना चाहिए, बिल्कुल नहीं होना चाहिए। कौन मुसलमान है जो इसको पसंद करेगा? लेकिन क्या इसका इलाज यही है कि हम जुमा की नमाज पढ़ के नारा तकबीर अल्लाहु अकबर 10, 20, 100, 50, 1000, 2000 नौजवान निकल गए नारा लगाते हुए, रोड जाम कर दिया, सड़कों पर निकल आए? अल्लाह बेहतर जानता है कि नौजवानों का लीड कौन कर रहा होता है, पत्थर कौन चला रहा होता है, दोस्त होता है या दुश्मन होता है। हमारा खून ऐसा गर्म होता है कि हम भी नारा तकबीर और नारे रिसालत के चक्कर में आ जाते हैं। क्या कभी हमने और आपने ये सोचा कि नबी की शान में गुस्ताखी हो रही है, कहीं ऐसा तो नहीं कि हमारी बदअमली की वजह से, हमारे गुनाह की वजह से? हमारे बाप दादा के ज़माने में यही हमारे हिंदू भाई है ये तो इस तरह से हरकत नहीं करते थे, आज हमारा ज़माना और इस तरह से हरकत क्यों कर रहे हैं? कहीं ऐसा तो नहीं कि हमारे गुनाह और पाप की वजह से हो रहा है? मेरे नौजवान साथियों, जुलूस निकालना ये इसका इलाज नहीं है। इसका इलाज यह है कि 2 रकात सलातुत तौबा पढ़िए, सलातुत तौबा पढ़िए और अल्लाह से कहिए, ऐ अल्लाह, हमने अपने नबी की शान को पहचाना नहीं, हमने अपने नबी की तालीम को दुनिया वालों तक पहुंचाया नहीं, हमने अपने नबी के काम से दुनिया वालों को रोशनास नहीं कराया, नहीं उनके सामने पेश किया, हमारे नबी को दुनिया वालों ने नहीं पहचाना, जिसकी वजह से आज वो नौज बिल्ला हमारे नबी को, नबी की वाइफ को, नबी की बीवी को आज वो गाली दे रहे हैं। हमारी और आपकी कमी है मेरे भाइयों। यही काम करने का नाम है दावत और तबलीग, यही काम करने का नाम है दावत और तबलीग। दीन की सही तस्वीर को, दीन की सही बातों को उम्मत तक पहुंचा देना, अब चाहे वो उम्मते इजाबत हो या उम्मते इजाबत के अलावा उम्मते दावत हो, यानी चाहे वो मुसलमान हो चाहे वो गैर मुस्लिम हो, दीन की सही बातों को उन लोगों तक पहुंचा देना, ये दावत और तबलीग का खुलासा है। और इसी दावत और तबलीग की बुनियाद पर
थोड़ा बहुत खैर हमको और आपको नज़र आता है। जिस दिन दावत और तबलीग का काम हिंदुस्तान जैसे मुल्क में बंद हो जाएगा, नौज बिल्ला ख़त्म हो जाएगा, उस दिन तो और ना जाने हम पर और आप पर क्या क्या मुसीबत आएगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन हज़रात की मेहनतों को कबूल फरमाए जो अपने घर बार छोड़कर अपनी जान अपना माल लेकर अपना कीमती वक्त लेकर और उम्मत के पास दर दर की ठोकरें खाते हुए दीन की बातों को ऐसे लोगों के पास लेकर जाते हैं जिनको सुनने की भी फुर्सत नहीं, अमल करना तो बात की बात है। वाकईतन बहुत ही मुबारकबादी के मुस्तहिक होते हैं और बड़ी तारीफ़ के काबिल होते वो हजरात जो दीन की दावत का काम ऐसे गए गुजरे ज़माने में भी कर रहे हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ कीजिए कि हमको और आपको दीन की दावत के काम के लिए कबूल फरमाए, पूरी उम्मत को हमारी नस्लों को इस काम के लिए कबूल फरमाए। यही काम है जो इस उम्मत को ज़िल्लत से इज़्ज़त दे सकता है, यही काम है जो पस्ती से निकाल कर रफ़त और बुलंदी पर पहुंचा सकता है। दावत और तबलीग के काम के बगैर आज कोई नबी की शान में गुस्ताखी कर रहा है नौज़ बिल्ला, कोई माँ आयशा की शान में गुस्ताखी कर रहा है। ऐसा ना हो, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे कि कल अल्लाह की शान में गुस्ताखी करे, कल कोई कुरान की शान में गुस्ताखी करे, कल कोई और ऐसा काम करने लगे। इसलिए मेरे नौजवान साथियों, इंतहाई हिकमत के साथ, दानाई के साथ इस मुल्क में रहिए और अपने जज्बात पर कंट्रोल रखते हुए अपने बुज़ुर्गों के तरीक़े के मुताबिक दावत और तबलीग का काम मकामी सतह पर, मस्जिद के सतह पर, महल्ले के सतह पर, अपने घर के सतह पर कम से कम कीजिए। हर घर का जिम्मेदार अपने घर के तमाम लोगों के बिगाड़ का अल्लाह के यहाँ जवाब दे उनको बनना पड़ेगा। कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रैयती। शौहर को बीवी के बारे में, बाप को बेटे के बारे में, माँ को बेटी के बारे में हर एक को पूछा जाएगा। हम नमाज में आ गए, हमने सोचा कि हमारी जिम्मेदारी ख़त्म हो गई। कितने ऐसे लोगों को मैं देखता हूँ, माशाअल्लाह, खुद बड़े नमाजी है, खुद बड़े तहज्जुद गुजार है, लेकिन उनका बच्चा ना जाने रात में कहाँ वक्त गुजार रहा है। उनकी बेटी है, बिल्कुल सरेआम बाजार घूमती है, पर्दे का एहतमाम नहीं करती। उनकी बीवी है, ज़िंदगी में कभी नमाज नहीं पढ़ती। हमने नमाज पढ़ लिया और हम ये सोचे कि हम जन्नत में चले जाएँगे, उस जन्नत में मज़ा भी कैसे आएगा कि आप जन्नत में चले गए नौज बिल्ला, हम जन्नत में चले गए, हमारे और आपके बच्चे, बच्चियां, बीवी सब लोग नौज बिल्ला वो जहन्नम में चली जाए। इसलिए मेरे भाइयों, अपनी फिक्र कीजिए, अपने घर के लोगों की फिक्र कीजिए, उससे ऊपर उठकर महल्ले की फिक्र, फिर पूरे शहर की फिक्र, और उसके बाद लितकून लिल आलमीन नदीरा, पूरी दुनिया वालों की फिक्र को अपने दिलो दिमाग में बसाइए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस काम को कबूल फरमाए और हम सबको इस काम के लिए अल्लाह तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अनिल हम्द।